दोस्तों आपका हमारे पेज क्योर होम्यो क्लिनिक में बहुत बहुत स्वागत है। आइए दोस्तों, आज हम लोग जानेंगे एक जर्मन होम्योपैथिक मेडिसिन जिसका नाम है ड्रोसेरा रॉड 30। दोस्तों ये एक ऐसी होम्योपैथिक मेडिसिन है जो आपके सूखी खांसी में बहुत ज़्यादा लाभदायक है। अगर आपको सूखी खांसी रात के समय ज़्यादा हो रही है और खांसने में कफ बिल्कुल नहीं निकल रहा है और सांस लेने में भी दिक्कत हो रही है, अगर ऐसा हो रहा है तो दोस्तों ड्रोसेरा रॉड 30 आपके लिए एकदम उपयुक्त है। आप इसका सेवन 10 से 15 दिनों तक लगातार सुबह दोपहर शाम 4-4 बूंद लें। आपका निश्चित तौर पे सूखी खांसी का जो समस्या है वो पूरी तरीके से जड़ से खत्म हो जाएगा। धन्यवाद दोस्तों। निरंतर ऐसी ही लगातार इन्फॉर्मेटिव वीडियो पाने के लिए आप हमारे पेज को फॉलो करें, लाइक करें और शेयर करें। और दोस्तों अगर ये दवा आपको मंगवाना है तो हमारे व्हाट्सएप नंबर जो कि इसमें दिया गया है वीडियो में, उस पर आप लोग एक मैसेज करें, हम आपको दवा ये आपके एरिया पिन कोड पे पहुंचवा देंगे। धन्यवाद दोस्तों।